मध्य प्रदेश में जहरीला सिरप पीकर जान गंवाने वाले बच्चों की संख्या अब बढ़कर 21 हो गई है। आज दिन भर नागपुर में इलाज कराने वाले 3 और बच्चों की मौत हो गई। नागपुर में अभी भी 5 बच्चों का इलाज चल रहा है, जिनकी हालत चिंताजनक बनी हुई है। उधर मध्य प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल ने विस्तार न्यूज से बातचीत में माना कि इस मामले में बड़ी चूक तो हुई है, मगर उनके इस्तीफा देने से हालत सुधरती है तो वे इस्तीफा दे देंगे। आज इस दर्द भरी खबर में दिन भर प्रदेश से लेकर नागपुर तक क्या क्या हुआ, देखिए इस रिपोर्ट में। हम तो तत्काल इस्तीफा देने तैयार है, लेकिन ये बयान मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल का है, जो कह रहे हैं कि अगर उनके इस्तीफा देने से स्थिति सामान्य होंगी तो वो तैयार है। ये पहली बार है जब सरकार के किसी मंत्री ने खुलकर सिरप कांड पर ऐसा बयान दिया है। नरेंद्र शिवाजी पटेल ने ये भी माना कि सिरप कांड पर कहीं ना कहीं चूक तो हुई है। देखिए, जिम्मेदारी तो मेरी है, इसमें मैं स्वयं स्वीकार कर रहा हूँ, हम जिम्मेदार हैं। लेकिन जिन भी लोगों की चूक हुई है उनको हमने हटाने का काम किया है, उनको सस्पेंड करने का काम किया है। आगे भी अन्य कार्रवाई आपको देखने को मिलेंगी। स्वास्थ्य राज्य मंत्री का बयान तो सामने आ गया, लेकिन विपक्ष को इंतजार है डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल का। जीतू पटवारी ने मध्य प्रदेश में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो वहीं उमंग सिंघार ने राजस्थान के नेता प्रतिपक्ष के साथ मिलकर दिल्ली में बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और दोनों ही जगह कांग्रेस ने डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल की इस मामले पर भूमिका क्या है, ये सवाल पूछा। इस वक्त मुख्यमंत्री जी, स्वास्थ्य मंत्री जी की पूरी जिम्मेवारी थी, लगातार मौतें हो रही है, लगातार। आप क्यों नहीं हटा रहे उनको? अपने जिले में कभी कब सिर्फ बंदी करा पा रहे? क्या तमिलनाडु की कंपनी के साथ आपके क्या संबंध है? क्या इस कारण आपने उसके पक्ष में बयान दिया? दरअसल कांग्रेस कांग्रेस से भी कहना चाहूँगा कि खाली आरोप लगाना सरल है, उनके हल्केपन से ही इस प्रकार की व्यवस्थाओं पे ध्यान भटकता है। अब अपने शासन के अतीत की घटनाओं को याद करें, जब वो कार्रवाई भी नहीं करते थे। हमारी सरकार तत्परता से कार्रवाई करती है। जो भी हो, एक बात तो सच है कि इस जहरीले सिरप ने सिस्टम में घुलते जहर की हकीकत भी सभी के सामने खोल कर रख दी है। ब्यूरो रिपोर्ट, विस्तार न्यूज। तो छिंदवाड़ा और बैतूल जिले के 21 मासूमों की मौत ने देश भर को हिलाकर रख दिया है। राज्य सरकार ने बच्चों के परिजनों को मुआवजा और बीमार बच्चों के इलाज की व्यवस्था तो कर दी है, मगर इस जहरीली दवा ने बच्चों के शरीर के नाजुक अंगों को किसी काम का नहीं छोड़ा। ऐसे में 5 बच्चों की सलामती की बस दुआ ही की जा सकती है। वैसे राज्य सरकार पर इन बच्चों की मौत का बड़ा दाग तो लग गया है। अब जरूरत है कि ऐसे जानलेवा हादसे फिर से ना दोहराए जाएं, इसकी चुस्त निगरानी होनी चाहिए।